मत पूछो कितना गम की हूँ गंगा जी और जमुना जी, मैं जो था अब मैं वो नहीं हूँ गंगा जी और जमुना जी। मैं जो बगुला बन के बिखरा वक्त की पागल आंधी में, क्या मैं तुम्हारी लहर नहीं हूँ गंगा जी और जमुना जी। क्या बात, वाह वाह। हम चल रहे न चल रहे, हम चल रहे न चल रहे हों, चल रही है नाव। हम चल रहे न चल रहे हों, चल रही है नाव, लहरों के साथ साथ मुसलसल रही है नाव। नदी बस एक धारा नहीं, इसके विपरीत भी वो है कुछ इस तरह कि अपना हक मांगने तुम्हारी चौखट पर आएगी और उजाड़ देगी समूचा शहर। पत्थरों से टकराकर घाव खाते रहने के बाद भी तराशने का काम नहीं छोड़ती नदियाँ। नदियाँ कितनी ढीठ होती हैं, मनुष्य कितना संकोची। तमाम शहरों का जहर पीने के बाद भी नदियाँ नहीं उगलती मृत्यु। वे देती हैं बदन को कपास, पेट को अन्न और नाव को धाराएं। नदियाँ बहती रहती हैं और मिटाती रहती हैं तुम्हारे कुकर्म। तुम बढ़ते रहते हो और मिटा देते हो नदियों के निशान। बस यही फ़र्क है तुम में और नदी में। नदी गर्भ से है और उगल रही है वह नग्न स्त्रियाँ। स्त्रियाँ भी गर्भ से हैं और मछलियाँ उनका प्रसव परिणाम। नदी की दह में बैठ गया एक पुरुष, नदी को एक पक्का सुरक्षित मकान जानकर। पुरुष मछलियों को खा रहा है और मुग्ध हो रहा है उन स्त्रियों पर। किसी आश्चर्य सी एक नाल उगती है नदी के पेट में और बांध देती है पुरुष के पेट में एक गांठ। उस गांठ को पुरुष, स्त्रियां और मछलियां घृणा से देख रहे हैं। नदी किसी जर्जर इमारत सा ढहती है और पानी पानी हो जाती है। दुख सुख के भवसागर हिचकोले खाने के बाद मेरे जीवन की नाव इस घाट आ लगी है। मोह की डोर से बंधी मेरी आखिरी सांसें, मेरे पैरों के नीचे स्मृतियों का जल मुझे हिला रहा है धीरे धीरे। मोह की डोर से बंधी मेरी आखिरी सांसें, मेरे पैरों के नीचे स्मृतियों का जल मुझे हिला रहा है धीरे धीरे। कोई कह रहा है इस घाट पर, ये देह मुझे छोड़नी होगी और जाना होगा उस सत्ता के पास जहाँ से नहीं लौटता कोई कभी, जहाँ से नहीं लौटता कोई कभी। पानी गिरने की आवाज़ सब जगह एक जैसी होती है। पृथ्वी एक है, बस देश अलग अलग हो गए हैं। लेकिन किसी प्यासे आदमी को इस बात से कोई मतलब नहीं है। बारिश में पानी सारी जगहों को सराबोर करता हुआ अपना निकास ढूंढता है। बाढ़ के पछाड़े हुए लोग सब जगह एक जैसे दिखते हैं। पीछे छूटे हुए को याद करते वे राहत गाड़ियों का इंतज़ार करते रहते हैं। सताए हुए लोग सब देशों में एक जैसे हैं। बिना बात तेज कदमों से चलते हुए वे कहीं मुँह छुपाने की उम्मीद में बेहद डरे हुए होते हैं। पत्थरों के कटाव भी सब जगह एक जैसे हैं। पेड़ों की छायाएं और अंधेरा सब देशों में लगभग एक जैसा ही फैला हुआ है। कोई झरना जब सूखने लगता है तो उसके आसपास इकट्ठे हुए परिंदों की निराशा एक जैसी ही होती है। सारे देशों में शोषण, नफरत और हत्याएं करने के तरीके एक जैसे ही तो हैं। लेकिन इतनी समानताएं होने के बावजूद मैं मजबूर हूँ एक समय में एक ही देश में रहने के लिए।